डीटीएच एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक साउंड कार्ड है जो एलईडी के अंदर लगाएंगे। आज हमारे पास में एक वीडियोकॉन की टीवी है, इसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम है, तो उसको सॉल्व आउट कैसे करेंगे इसके बारे में जानकारी लेंगे। अगर आप पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल पे आए हो तो आप सब्सक्रिप्शन जरूर करें और घंटी पे क्लिक जरूर करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। वीडियोकॉन की एलईडी के अंदर से ये कार्ड निकला है, उसके नंबर पे ये वो 20393.26ZG ये इसके नंबर है। तो ये नंबर के बिना आप ऐसे ही इंस्टॉल करोगे, किस जगह क्या ऑडियो निकल रहा है इसके बारे में आपको जानकारी मिल पाएगी। तो इसके बोर्ड का पूरा आपको ब्लूप्रिंट आपको याद रहना चाहिए, तभी आपको आउटपुट और इनपुट का पता लग पाएगा। आप कभी भी जो अपन डिस्क का जो इनपुट देते हैं वहाँ से आपको कभी ऑडियो नहीं लेना है कि उसकी हमिंग भी आएगी, साथ में उसका कंट्रोल नहीं होगा। आईसी के इनपुट मिलता है, वहाँ से अगर आप ऑडियो लोगे तो आपका वॉल्यूम कंट्रोल होगा, ताकि आपको थोड़ा ये कम तेज़ करने में आसानी रहेगी। और डायरेक्ट होगा तो हमिंग भी आएगी, बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट होगा। इनसे बेहतर है कि आप यहाँ से ही लें। और ये मेरे पास में साउंड कार्ड है, तो इसके अंदर ये सप्लाई है ना 12 वोल्ट की दी जाएगी। 12 वोल्ट से ये ऑपरेट है। तो इसके अंदर देखो दोनों स्पीकर के आउट है, एक यहाँ से प्लस और माइनस। लेफ़्ट का अगर आउट करना हो तो आप लेफ़्ट और राइट ये इस साइड में है, ये दोनों साइड है। तो आपको जब भी आपको इसको इंस्टॉल करना हो तो लेफ्ट और राइट के ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ से आपको साउंड आउटपुट होगी, साथ में इनपुट के लिए ये 3 पॉइंट दिए हुए हैं। इनपुट के लिए 3 पॉइंट है, ये देखो लेफ्ट और राइट ये दोनों है, लेफ्ट और राइट दोनों। ये आपका मॉडल है वीडियोकॉन का। वीडियोकॉन के बहुत सारे मॉडल है, हमारे पास में जो मॉडल है हम उसी की बात कर रहे हैं। इसके अंदर ऑडियो बोर्ड को इंस्टॉल करना है। इसमें मैंने पहले इंस्टॉल किया था और बाद में कोई कारण से जल गया था कि वापस इसमें इंस्टॉल करेंगे। एक बार इसका ये बोर्ड देख लेना है आपको, ताकि सही जानकारी मिल पाए। ये 12 वोल्ट का ऑडियो साउंड किट है, इसमें प्रॉब्लम आ गई थी। ये पहले मैंने 2 साल पहले डाला था। ये यहाँ से जो डायोड लगे हुए वो उड़ गए, ये साउंड कार्ड ख़राब हो गया। इसकी जगह मैं दूसरा ये इंस्टॉल कर रहा हूँ। एक बार उसको इंस्टॉल करने के बाद में मैं आपको कंप्लीट बताता हूँ। यहाँ से मैंने आईसी निकाल दी थी, ये दोनों इनपुट है, ये ऑडियो यहाँ से निकल रहा है, यहाँ इनपुट हो रहा है। ये देखिए ये एल इन लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको इन करना है। और साथ में ये लेफ्ट राइट है, ये देखो ऑडियो का भी अलग से अलग सेक्शन है। एक बार आपको बताता हूँ, ये देखो ये स्पीकर के 2 तार है और 2 लेफ्ट के यहाँ पे स्पीकर के तार लगेंगे। यहाँ ऑडियो इन हो रहा है, यहाँ पे 12 वोल्ट की पावर सप्लाई है। ये आपको 12 वोल्ट इनपुट है और साथ में ये ग्राउंड आपको करना है। आप कहीं से भी आप 12 वोल्ट उठा के इसमें लगा सकते हो। मैंने यहाँ से आईसी का ये आईसी 12 वोल्ट की थी, 12 वोल्ट की जगह मैंने यहाँ से ही ये आईसी की सप्लाई यहाँ लगा दी थी अलग से, ताकि साथ में सही वर्क करे। ये 2 साल के बाद में ऑडियो बोर्ड उड़ा है। ये वीडियोकॉन का टीवी है, ये आपको बता देता हूँ कैसा क्या है। ये मॉडल है, ये आपका मॉडल है वीडियोकॉन का। इजीली आप लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर साउंड की अगर प्रॉब्लम हो गई हो तो ये इसके पीछे नंबर है, ये लिखे हुए देखो, इसके बोर्ड के नंबर है। और साथ में यहाँ से ये देखो उठाई है मैंने आईसी यहाँ से बाहर निकाल दी थी, ये शॉर्ट हो गई थी, इसकी साउंड पहले से खराब थी।
पहले मैं इसको 2 बार रिपेयर कर चुका हूँ। शायद 2 साल के पहले की थी, एक बार और की थी मैंने, ये दूसरी बार है। ये तीसरी बार मेरे पास में, ये तीसरी बार ये साउंड कार्ड की प्रॉब्लम थी। ये मैं दूसरा लगा रहा हूँ, दूसरा लगाने के बाद मैं आपको एक बार कंप्लीट दिखा देता हूँ। ऐसे इस बोर्ड से कनेक्शन निकालना है आपको। 12 वोल्ट की सप्लाई है, इसी आईसी को, आईसी की सप्लाई मैंने यूज़ की है। साथ में ऑडियो, जो बोर्ड का ऑडियो आउट हो रहा है वो ये दोनों पॉइंट है आपके, अच्छे से आप देख लीजिए ताकि आपको सही जानकारी मिल पाएगी। आप यहाँ से लेंगे तो वॉल्यूम कंट्रोल होगा। वॉल्यूम आपको कोई हमिंग नहीं आएगी, ना कोई दूसरा साइड इफेक्ट होगा और प्रॉब्लम नहीं आएगी। वो कोई कारणवश से अगर डैमेज हो जाए तो बात अलग है। इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें।